बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा जो मौजू है वो इस मौसम के हिसाब से बहुत ही अहम है। वो ये है कि खांसी का इलाज घर में कैसे करना है और किस टाइम पे खांसी अगर हो तो डॉक्टर के पास जाना है। क्योंकि ये सर्दियों का सीज़न शुरू हो गया है, तो जो खांसी है इसका मसला बच्चों के अंदर भी और बड़ों के अंदर भी बहुत ज़्यादा होता है। क्योंकि मैं एक चाइल्ड स्पेशलिस्ट हूँ, इसलिए मैं कोशिश करूँगा कि मैं ज़्यादा फोकस बच्चों के अंदर जो खांसी है उसकी वजूहात, उसके जो है घर के अंदर इलाज और किस टाइम पे जो है ना वो डॉक्टर के पास जाना है, इसके बारे में आप लोगों को आगाही दे सकूं। पहल तो मैं ये बताऊं कि हर खांसी का जो इलाज है वो एंटीबायोटिक नहीं है। हमारे यहाँ एक ट्रेंड चला हुआ है कि जब भी खांसी होती है तो हम फ़ौरन से जो है ना एंटीबायोटिक्स और इन चीज़ों की तरफ वो राग़िब हो जाते हैं। हालांकि ऐसी बात नहीं है। अगर हम बच्चों की बात करूं तो बच्चों के अंदर सबसे ज़्यादा जो खांसी की वजह है वो वायरल इन्फेक्शन है, और बच्चों के अंदर 5 से 8 दफ़ा साल के अंदर खांसी की अटैक्स होते हैं वायरल डिजीज़ की वजह से। और स्पेशली जो छोटे बच्चे होते हैं, यंग जो चाइल्ड होते हैं या इन्फेंट्स जो होते हैं, उनके अंदर वायरल डिजीज़ बहुत ज़्यादा होती हैं। सैकड़ों की तादाद में ऐसे वायरसेस हैं जो खांसी का वजह बनते हैं, और खांसी असल में छोटे बच्चों में होती तब है जब उनके गले में ख़राश उनको महसूस होती है। पोस्ट नेज़ल जो ड्रिबलिंग होती है उसकी वजह से उनको जो है ना गले में ख़राश महसूस होती है और कफ़िंग होती है। बाद का छाती के अंदर जो इन्फेक्शन होता है उसकी वजह से भी हो सकती है। वो बच्चों के अंदर क्योंकि क़ुव्वत मुदाफ़ियत इतना नहीं होती, इस वजह से उनको जो वायरस इन्फेक्शन है वो बहुत ज़्यादा अटैक करते हैं। अब अगर बच्चे को खांसी के साथ साथ और भी अलामात आ रही हैं तब अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें और जो फिर वो एडवाइस हो उसके मुताबिक अमल करें। अगर एक बच्चा चल फिर रहा है, खेल कूद रहा है, खा पी रहा है ठीक से और उसको बुखार भी नहीं है और उसको अगर खांसी है तो इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अकेले खांसी के सिम्टम के साथ परेशानी लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर बच्चा खेल कूद रहा है और उसकी खाना पीना भी उसका ठीक है, बुखार भी नहीं है, एक्टिव है, तो अकेले खांसी कोई परेशानी वाली बात नहीं है। हाँ, अलबत्ता अगर खांसी के साथ बच्चे को बुखार है, बुखार के साथ उसकी सांस तेज़ हो रही है, या बच्चा खा पी नहीं रहा, या बच्चे का जो है ना रंग नीला पड़ रहा है, या बच्चे की छाती से आवाज़ आ रही है, ये कुछ ऐसी अलामात हैं जिनके लिए अपने करीबी डॉक्टर से कंसल्टेशन बहुत ज़रूरी है। अच्छा, अब मैं आपको बताऊं कि खांसी की वजूहात और क्या हो सकती हैं। खांसी इस वजह से भी हो सकती है, वायरल के अलावा बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी हो सकता है। उसके अलावा बच्चे को दमा भी हो सकता है, या बड़ा आदमी है या बच्चा है उसको दमे की वजह से भी खांसी हो सकती है, या कोई क्रोनिक उसकी लंग की डिजीज़ है, सीओपीडी है, उस कंडीशन के अंदर भी खांसी हो सकती है। अगर तो उसको सिंपल वायरल इन्फेक्शन की वजह से खांसी है तो उसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ें हैं वो ये हैं कि घर के अंदर खांसी को कैसे मैनेज करना है। पहल तो ये है कि सबसे पहले तमाम घर वाले, अगर खांसी एक भी बच्चे को या एक भी फ़र्द को है तो तमाम घर वालों को चाहिए कि वो अपने हाथ रेगुलरली वॉश करें। हैंड वॉशिंग बहुत ज़रूरी है।
इससे फ़ायदा ये होगा, जो वायरस का फैलाव है एक शख्स से दूसरे शख्स की तरफ, वो कम हो जाएगा। बच्चे के भी हाथ धुलवाएं और ख़ुद भी तमाम फैमिली मेम्बर्स वक्तन फ़वक्तन हर 2-4 घंटे के बाद अपने हाथ धोएं। एक तो घर के अंदर खांसी कंट्रोल करने का एक तरीका ये है। दूसरा है कि इनटेक ज़्यादा हो, पानी ज़्यादा इस्तेमाल करवाएं और जो फ्लूइड्स हैं वो ज़्यादा लें, ताकि उसका जो म्यूकस है वो थिन हो, पतला हो और वो बाहर निकल सके। अगर पानी कम लेगा बच्चा या फ्लूइड कम लेगा तो उसका जो म्यूकस है वो गाढ़ा बनेगा और वो निकलेगा नहीं, और जब तक वो म्यूकस बाहर नहीं निकलेगा तब तक वो इरिटेशन काज करेगा और बार बार जो है ना खांसी का सबब बनेगा। पहला मैंने बताया आपको हैंड वॉशिंग, दूसरा मैंने आपको बताया कि पानी के ज़्यादा इस्तेमाल करें, और तीसरा है कि अगर बच्चा बड़ा है या बड़ा आदमी है तो वो गरारे करे। गरारे करने का तरीका ये है कि आप आधा चम्मच जो है नमक का लें और 8 आउंस ऑलमोस्ट 1 पाव बनता है पानी का, तो 1 पाव पानी चौथाई लीटर का और आधा चम्मच नमक, उसको मिक्स करके उसको नीम गर्म कर लें, उसके साथ फिर गरारे करें। तीसरा तरीका मैंने आपको बता दिया गरारे करने का। चौथा तरीका ये है कि हनी एंड लेमन वाटर, के 1 या 2 चम्मच शहद के और आधा लीमू वो पानी के अंदर डाल के उसको गर्म करके जब वो नीम गर्म कंडीशन में आ जाए वो पानी पी लें, उसमें शहद और लेमन मिक्स होगा। तो 1 साल से कम उम्र के बच्चे को शहद नहीं देना, 1 साल से ऊपर के बच्चे को आप शहद दे सकते हैं। और इससे अगला तरीका जो है वो ये है कि पानी गर्म करके उसकी भाप लें, गर्म पानी की स्टीम लें, भाप लें। ये था घर के अंदर जो खांसी को मैनेज करने का 5वां तरीका। इसके अलावा आप ह्यूमिडिफायर भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा जो है नारसिलाइन ड्रॉप्स, नॉर्मल सिलाइन वाले जो ड्रॉप्स होते हैं, नारसिलाइन पी, ये ड्रॉप्स नाक के अंदर डाल के, इसका फ़ायदा ये होगा, एक तो ये जो सेक्रीशंस हैं बच्चे के अंदर नाक के अंदर उनको ये नरम कर देगा। दूसरा ये इरिटेशन करेगा, जिससे स्नीजिंग होगी, छींक आएगी, तो वो जो म्यूकस है नरम भी होगा और बाहर को भी निकलेगा। ये मैंने छठा तरीका आपको बता दिया। इसके अलावा आपने बच्चे को जो है या बड़ा आदमी है खांसी की कंडीशन के अंदर अगर सोने लगे तो उसकी सर वाली साइड थोड़ी सी ऊपर कर ले। इसके अलावा अजवाइन जो है, अजवाइन, इसको भी अगर पानी में उबाल के उसका पानी पी लिया जाए तो इससे भी फ़ायदा होता है। इसके अलावा जो विक्स वेपोराइज़र होते हैं, विक्स, वो अगर छाती पे और गर्दन पे लगा ली जाए, उससे भी जो उसके अंदर कैम्फोर और मेंथोल होता है वो भी जो नेज़ल कंजेशन है उसकी इम्प्रूवमेंट करता है। ये थे कुछ घर के अंदर जो तरीके इस्तेमाल किए जा सकते हैं जिससे खांसी को कम किया जा सकता है। इसके अलावा कुछ फ्रूट्स भी हैं, वो भी इस्तेमाल करने से तो इम्यूनिटी भी बढ़ती है और दूसरा वो कंजेशन को भी और सूदिंग इफ़ेक्ट भी देते हैं। तो ये कुछ तरीके थे जो घर के अंदर इस्तेमाल किए जा सकते हैं। अगर इन सारी कंडीशंस के बावजूद, इस सारे के करने के बावजूद अगर कफ़ ठीक नहीं हो रही और साथ में कोई और सिम्टम भी आ रहे हैं, तब जाके आपने जो है ना अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना है। अच्छा, कफ़ सिरप भी, इसके भी 3-4 अक़साम होती हैं। एक तो ये जो कफ़ को कम कर देते हैं, खांसी को कम करते हैं, इनको हम एंटी-टूसिव ग्रुप कहते हैं, कफ़ सप्रेसेंट कहते हैं। इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फान एक फार्मूला के जो कॉमनली हमारे यहाँ यूज़ होता है। इसके अलावा एंटी हिस्टामिन भी
दिए जा सकते हैं। वो जो नेज़ल ड्रिबलिंग हो रही होती है, पोस्ट नेज़ल ड्रिबलिंग, उसको कंट्रोल करने के लिए। इसके अलावा अगर म्यूकस प्रोड्यूस हुआ और बलगम निकल रहा है, तो बलगम को निकालने के लिए कफ एक्सपेक्टोरेंट्स भी होते हैं। तो ये कुछ ग्रुप्स हैं जो कफ को कम करने के लिए जो इस्तेमाल किए जा सकते हैं। इसके अलावा ऐसे भी सिरप अवेलेबल हैं, ऐसी भी मेडिसिन अवेलेबल हैं जिनके अंदर ये कंबाइंड होती हैं, कफ सप्रेसेंट भी और एक्सपेक्टोरेंट भी, वो भी यूज़ किए जा सकते हैं। ये हैं कुछ कफ सिरप। इसके अलावा जो है नेबुलाइजेशन, नेबुलाइजेशन भी कफ को कम करने के लिए बहुत बहुत अहम है। उसमें स्पेशली जो दमा के ब्रोंकियल अस्थमा के, चाहे वो बच्चे हों, चाइल्डहुड अस्थमा हो या एडल्ट का अस्थमा हो, उसके अंदर नेबुलाइजेशन का बहुत इम्पॉर्टेंट रोल है। नेबुलाइजेशन भी उसके अंदर जो है ना वो इम्पॉर्टेंट किरदार अदा करती है कफ को कम करने के लिए। इसके अलावा एक आजकल अभी सर्दियों का सीज़न आने वाला है, तो बच्चों के अंदर एक कंडीशन होती है जिसको हम क्रूप बोलते हैं। क्रूप के अंदर एक बार्किंग लाइक कफ होती है, इसको हम आम कॉमन ज़ुबान में, देसी ज़ुबान के अंदर कुत्ता खांसी भी कह देते हैं। तो वो जो कफ होती है उसके लिए फिर हम एड्रेनालिन से जो है ना उसको नेबुलाइज करते हैं। फिर मैं इंशाल्लाह जो कोशिश करूँगा कि नेक्स्ट वीडियो के अंदर नेबुलाइजेशन कि कौन कौन सी ड्रग्स कॉमनली यूज़ होती हैं, उनके क्या इफ़ेक्ट्स हैं, उनके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, और जो नेबुलाइज़र हम किस तरह उसको यूज़ करना है, वो एक इंशाल्लाह पूरी हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक डेमॉन्स्ट्रेशन बनाएंगे कि नेबुलाइज़र को हमने ऑन कैसे करना है, उसका यूज़ कैसे है, उसके अंदर मेडिसिन कैसे डालनी है, नेबुलाइज़र लगाना कैसे है, तो वो हम इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर बताएंगे। इस वीडियो में हमारा जो मकसद था वो था कि मेन जो ऑब्जेक्टिव था वो ये था कि घर के अंदर खांसी को कैसे मैनेज करना है, और दूसरा ये कि कौन सी खांसी है जिसके लिए अपने करीबी डॉक्टर से रब्ता करना है। क्या हर खांसी के अंदर जो है ना एंटीबायोटिक देना ज़रूरी है? ऐसा हरगिज़ नहीं है। और हाँ, अगर खांसी के साथ और अलामात आ रही हैं, सांस तेज़ हो रहा है, उसको बुखार आ रहा है, इवन के खांसी के साथ अगर हल्का बुखार भी है तो वो भी घर के अंदर मैनेज किया जा सकता है, क्योंकि बच्चों के अंदर जो होता है वो वायरल डिजीज़ होती है, वो 2 से 3 दिन के अंदर वैसे सेटल हो जाती हैं। तो बुखार भी अगर है बच्चे को तो आप पैरासिटामोल या आइबुप्रोफेन दे सकते हैं। इकट्ठे नहीं देनी, या तो पैरासिटामोल इस्तेमाल करें या फिर ब्रोफेन इस्तेमाल किया जा सकता है। इवन के खांसी के साथ साथ हल्का बुखार भी घर के अंदर मैनेज किया जा सकता है। हाँ, अगर जिस तरह मैंने पहले बताया है कि एक्टिविटी भी ठीक है और सिर्फ कफ है तो और हल्का फीवर है तो घर में मैनेज कर लें। हाँ, अगर उसके साथ बच्चे का सांस तेज़ हो रहा है, बुखार की शिद्दत भी बहुत ज़्यादा है, और उसके हाथ पाँव जो है ना नीले हो रहे हैं, या बलगम आ रहा है और बलगम के अंदर जो है ना कोई खून आ रहा है, ऐसी कोई अलामात नज़र आएँ, तो उसके लिए फिर आपने फ़ौरन अपने करीबी जो फ़िज़िशियन है उसको कंसल्ट करें, उससे ओपिनियन लें, और उसी हिसाब से वो जो फिर मुनासिब समझेंगे कि जो भी उसकी फ़र्दर ट्रीटमेंट है, कि उसके अंदर एंटीबायोटिक देना है तो कौन सा देना है, नेबुलाइजेशन देनी है तो कौन सी देनी है, कफ सिरप देना है तो कौन सा देना है, तो वो फिर आपको इस वीडियो में हम थोड़े से टाइम में एक्सप्लेन करना मुश्किल हो जाएगा। जो बेसिक काम आपके लेवल का है, जो हमारे नाज़रीन का है, जो घर के अंदर वो कर सकते हैं, वो मैंने आपको बता दिया है। तो एंड पे मैं रिपीट कर देता हूँ कि घर के अंदर आप जिस तरीके से जो है ना कफ को मैनेज कर सकते हैं, उसके लिए पहली बात तो ये कि आपने पानी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना है। गर्म पानी की भाप दे सकते हैं आप, और नॉर्मल सेलाइन से आप नाक की सफाई कर सकते हैं। उसके अलावा जो है शहद इस्तेमाल कर सकते हैं, गरारे करवा सकते हैं। गरारे का भी मैंने आपको तरीका बता दिया, शहद का भी बता दिया। शहद और लेमन जो वाटर है वो इस्तेमाल करवा सकते हैं। सोते वक्त सर की साइड को ऊपर रखें,
और ह्यूमिडिफायर यूज़ किया जा सकता है, और सिंपल जो कफ सिरप है वो भी यूज़ किए जा सकते हैं। बुखार की सूरत के अंदर पैरासिटामोल इस्तेमाल किया जा सकता है। ये कुछ अजवाइन का पानी भी यूज़ किया जा सकता है, गर्म पानी की भाप भी दी जा सकती है कई ये, और वैक्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये कुछ होममेड कफ की ट्रीटमेंट्स थी जो मैंने आपको ब्रीफली बता दी। थैंक यू वेरी मच। एंड पे वही कि आप जो भी हमारी वीडियो देखिए उस पर लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। थैंक यू।